तो दोस्तों आज हम इस खेत को कंप्लीट कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों वापस हमारे गायों के लिए घास पानी है, तो इसी वजह से आज हम खेत को कंप्लीट कर रहे हैं वापस। और हम दिखाएंगे कुआ काटने का क्या फ़ायदा है दोस्तों। कुएँ से क्या दोस्तों पूरी खेत की पलटी लग जाती है, और आप देख रहे हैं कुएँ की कितनी शानदार खाल लगती है दोस्तों। हम